हाय हाय दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आज आप देखेंगे कि ब्लूटूथ यूएसबी डिवाइस, ये जो पैनल है इसका आज वायरिंग करेंगे और इसका जो बीप साउंड आता है उसके बारे में आज अपन देखेंगे। ऑन किए, पावर ऑन करने के बाद आप सुन सकते हैं बीप आवाज आ रहा है। बीप, अब ये बीप साउंड कैसा कम करने का है इसका मैं आज आपको एक आसान तरीका बताता हूँ। एक नॉर्मल केबल लीजिए, यहाँ से जो ऑक्स जो यहाँ से ऑक्स के लिए आउटपुट निकलता है, ऑक्स के लिए ये होगा ऑक्स एल और ये आर, मतलब ऑक्स के लिए आर, और ये बीच वाला देखो, एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। ये ऑक्स का ये एल है और ये आर है और बीच वाला ग्राउंड है। आपको ये ग्राउंड में एक वायर सोल्डर करके यहाँ पे उसको एक वायर लगा देने का है सोल्डर करके, और एक अर्थ वाला जो अपने पास जो ग्राउंड है, ग्राउंड यहाँ से कौन सी भी वायर में कनेक्ट कीजिए। जो ग्राउंड से आए वाला वायर है, ग्राउंड से आए वाला जो वायर है यहाँ को किधर भी टच कीजिए, मतलब कनेक्ट करके देख लीजिए। ये बीप साउंड 100% वर्क करेगा, ये कम हो जाएगा बीप साउंड। चलो चेक कर दीजिए, मैं यहाँ पे अभी कनेक्ट कर रहा हूँ। एक मिनट, मैंने ये ग्राउंड का वायर यहाँ के मैंने कनेक्ट कर दिया है और ये ग्राउंड वाला वायर मैंने ये यहाँ पे जो ग्राउंड आया है अपने बोर्ड से 20-30 बोर्ड से जो ग्राउंड आया है यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दी के अभी देख लीजिए अभी साउंड आता है क्या, बीप साउंड चेक करेंगे। एक मिनट, पावर ऑन करता हूँ। पावर इज गॉन, नो बीप साउंड। मैं आवाज बढ़ा के भी दिखाता हूँ आपको। सावन भर से तरसे दिल, तुया तो निगत नहीं घर से दिल। अरे काय को जलेबी पे नमक डाल दे मामा। ओके, मौसम मस्ताना, गर्लफ्रेंड नस्ताना, घरी बसना, गर्लफ्रेंड नस्ताना। तो दोस्तों, कैसा लगा ये आज का वीडियो? सो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद।